नमस्कार दोस्तों, आज फिर मेरे YouTube चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज हम एक 6 इंची होम थिएटर को रिपेयर करने वाले हैं। इसमें क्या फॉल्ट है आपको मैं ऑन करके दिखाता हूँ दोस्तों। तो इसमें देखिए आवाज़ खड़बड़ खड़बड़ सी आ रही है। इसकी जो FM रेडियो चलता है जिससे उसकी आवाज़ आ रही है, और इसमें ये प्रॉब्लम बहुत सारे होम थिएटरों में आती है। तो इसे कैसे सॉल्व किया जाए, और आप देख सकते हैं इस पे कैसी प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों। तो बहुत सारा खरखर साउंड आ रहा है। इसमें स्पीकर लगाते हैं तो स्पीकर पे ऑडियो क्लियर आती है, तो ऐसी आवाज़ आ रही है उसकी। और इस पे हम ऑडियो और म्यूज़िक भी लगा के दिखाएंगे आपको, तो ऑडियो इसकी सही से नहीं आएगी, और पूरा वॉल्यूम जीरो करने के बाद भी उसकी ऑडियो ख़राब आ रही है। और पूरा यहाँ से ऑडियो हम जीरो पे कर देंगे तब भी इसकी ऑडियो ख़राब आ रही है। तो हम इसे ब्लूटूथ पे कनेक्ट कर देंगे। मेरे फ़ोन के ब्लूटूथ पे इसे मैं अब कनेक्ट कर देता हूँ दोस्तों, और इसकी ऑडियो भी बढ़ा देता हूँ दोस्तों। तो अक्सर आपको इन होम थिएटरों में ऐसी प्रॉब्लम आएगी। बहुत सारे आज तक मैं रिपेयर कर चुका हूँ कि ये प्रॉब्लम बहुत बार देखी है मैंने होम थिएटरों में। तो इसे हम कनेक्ट कर देते हैं, और अभी यहाँ पे एक म्यूज़िक लगा के दिखाएंगे आपको। तो मैंने यहाँ पे एक ऑडियो प्ले कर दिया है, तो आप देखेंगे इस पे ऑडियो कैसे आ रही है। देखिए इस पे म्यूज़िक ऑन होते ही यहाँ पे देखिए मेरे फ़ोन से ऑडियो में फुल कर देता हूँ। इसमें म्यूज़िक सुनाई दे रही है दोस्तों, लेकिन ऑडियो सही ढंग से नहीं आ रही है। आप देख सकते हैं इसमें ब्लूटूथ कनेक्ट है, और कैसे उसकी ऑडियो खर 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 करके रेडियो जैसी आवाज़ आ रही है उसमें से। तो इसे हम अब ओपन कर लेंगे। इसे बंद कर देता हूँ दोस्तों। तो इसे हम अभी ओपन कर लेंगे दोस्तों। इसमें क्या फॉल्ट है तो आपको जल्द ही मैं दिखा दूँगा। हमने इसके पूरे चारों तरफ से नट निकाल दिए हैं। अभी इसे ओपन करके दिखाएंगे आपको। इसकी वायर नीचे से दब गई है, तो इसकी वायर मैंने पहले साइड में निकाल ली है। तो इसमें देख सकते हैं जो ये ऊपर की जो वायर है दोस्तों यहाँ पे लगी हुई है, और ऊपर के जो हमारे कनेक्शन होते हैं दोस्तों आपको मैं यहाँ पूरा डिटेल में दिखाने का प्रयास करूँगा। तो ये प्रॉब्लम इसमें अक्सर आती है, तो मैं कैमरा थोड़ा मोड़ देता हूँ दोस्तों। अभी हम इसे चेक करते हैं दोस्तों। अभी मैंने इसे पूरा ओपन कर लिया है दोस्तों, और इसे हम अभी पावर देंगे, और आपको ऑडियो सुनाई नहीं देगी। तो इसे पावर देके मैं आपको इसके 5 जो पिन होते हैं दोस्तों, तो आपको कह देता हूँ। ये वाली जो 1 नंबर पिन होती है आईसी की, तो मैं इसका एक डायग्राम आपको दिखा दूंगा स्क्रीन पे। 1 नंबर पिन जो होती है हमारी, यहाँ पे इसके ऑडियो मिलते हैं। जो 2 नंबर पिन होती है यहाँ पे भी उसके आईसी पे ऑडियो इनपुट होता है। और एक 3 नंबर जो पिन होती है इस पे ग्राउंड होता है, और ये जो 4 नंबर पिन होती है इस पे दोस्तों ऑडियो आउटपुट होता है दोस्तों। और ये जो 5 वाली नंबर पिन होती है 2030 आईसी की, इस पे हमारे मेन वोल्टेज आते हैं। तो इस पे हमारे यहाँ पे ये 30 वोल्ट का ट्रांसफार्मर इसमें यूज किया गया है। जो मिनी वाले होम थिएटर होते हैं इसमें कम वोल्टेज के ट्रांसफार्मर यूज होते हैं, और इस बोर्ड में हमारे 4 आईसी लगे हुए हैं। तो हमारा ऑडियो स्पीकर क्लियर आ रहा है दोस्तों। तो इसके वोल्टेज में आपको चेक करके दिखाता हूँ दोस्तों। तो इसकी ऑडियो आ रही है, तो मैं इसकी ऑडियो अभी ऑफ कर दूँगा क्योंकि आपको आवाज़ ना आए इसलिए। तो ऊपर की वायर मैंने ओपन कर दी है।
मीटर को वोल्टेज की रेंज पे लगा दिया है और जो बीच वाली पिन है वहाँ पे मैंने ग्राउंड प्रोब लगा दी है अभी। और आपको 1 नंबर पिन के वोल्टेज जो होते हैं आपको दिखा रहा हूँ। मेरे 30 वोल्ट 1 नंबर पिन पे आ रहे हैं और जो ये वाली जो पिन होती है दोस्तों, अभी यहाँ पे मेरे 30 वोल्ट मिल रहे हैं। और यहाँ पे जो 4 नंबर आउटपुट पिन होती है यहाँ पे मेरे 30 से कम वोल्टेज आने चाहिए थे। तो 30 के आधे वोल्टेज होते हैं हमारे 15, और 15 के ऊपर भी ये कुछ शो कर रहा है। तो इसमें डिफरेंस 1 वोल्ट और कम होना चाहिए। तो आउटपुट में कुछ ज़्यादा वोल्टेज शो कर रहा है। तो इस आईसी को हम अब चेंज करके देखेंगे कि हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं होती है। हमें पावर ऑफ करना होगा अभी। पावर ऑफ कर दी है मैंने अभी। और जो मैंने ऊपर की वायर निकाली थी उसे हम कनेक्ट कर देंगे अभी वापस। तो ऊपर की वायर मैंने कट कर दी है और यहाँ पे अभी पेस्ट लगा देंगे। पेस्ट थोड़ा अच्छे वाला ही यूज करना है क्योंकि ट्रैक खराब भी हो सकते हैं आपके। हमने यहाँ पे अच्छे से ट्रैक ओपन कर दी है और अब हम यहाँ पे जो आईसी है उसे निकाल लेंगे। इसमें नीचे से भी नट लगा हुआ है तो इस सर्किट को पूरा ही ओपन करना पड़ेगा आईसी चेंज करने के लिए। हमने इस बोर्ड के नट निकाल दिए हैं। अब इस आईसी को ओपन कर लेते हैं। आईसी के ट्रैक अच्छे से साफ करके आपको निकालना है। मैंने अच्छे से क्लीन करके यहाँ पे देख सकते हैं आप शोल्डर बहुत ही अच्छी तरह से शोल्डर इसके रिमूव कर दिए हैं। तब भी कोई कोई पॉइंट हमारा जो होता है चिपक जाता है तो निकालने के टाइम थोड़ा सा यहाँ पे शोल्डर आप लगा सकते हैं। अगर कोई ट्रैक चिपका हो तो आपको आईसी निकालते ही टूट सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा अच्छे से यहाँ पे हमारा पेस्ट लगा होता है तो शोल्डर आपको यहाँ पे घुमा देना है क्योंकि आपस में पेस्ट चिपकने के वजह से वापस आईसी हमारी ख़राब हो सकती है। तो ये जो आईसी हमारी आपको यहाँ इसका नंबर में दिखा देता हूँ करता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें 2030A आईसी लगी हुई है। तो यहाँ इस आईसी के जगह पे आप लोग 20-50 आईसी यूज करेंगे तो अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो हमारे पास अब कौन सी आईसी है वो हम देख के इसमें डाल देंगे। तो मैं आईसी निकाल के आपको डाल के दिखाता हूँ इसमें।
अच्छी क्वालिटी की आईसी और अच्छी पैकिंग की आईसी आपको मार्केट से लानी है तो हमारे पास पूरा एक पैकेट होता है 50-100 आईसी का। तो आपको मैं इससे दिखा देते हैं कि ये आईसी हमारी, देखिए इस पे ऊपर कंपनी का नाम लिखा हुआ है और 20-30 आईसी ये TDA, और जो बोर्ड में आती है वो अक्सर लोकल आईसी होती है। तो इस आईसी को हम अब लगा देंगे। तो इसी को हमने लगा दी है यहाँ पे और इसे शोल्डर कर देते हैं। अब हम आपको शोल्डर अच्छे से करना है और आपको क्लीन भी कर लेना है शोल्डर करके, क्योंकि अगर कोई पॉइंट आपस में चिपक जाए तो ये तुरंत ख़राब हो जाएगी, आपको पता ही नहीं चलेगा। हम इसे अच्छे से अभी क्लीन कर लेंगे। आपके पास अगर कोई स्प्रे वगैरह हो क्लीन करने का तो यूज कीजिए। तो अब हम इस प्रॉब्लम को चेक कर लेते हैं। अब हम इसे पैक नहीं करेंगे, आपको पहले चेक करके दिखा देंगे कि ये प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हुई है या नहीं हुई है। तो देखिए मैं पावर देता हूँ बॉक्स होम थिएटर को अभी, और थोड़ा हमारा सेट ऊपर कर देता हूँ कैमरा का। तो हमने अभी इसे सीधे से कर लिया है। पावर हमने ऑन कर दी है। देखिए हमारा ब्लूटूथ पे अब लग चुका है। इस पे कोई नॉइज और कोई खरखर सरसर की आवाज़ नहीं आ रही है। और हम अभी इस पे एक म्यूज़िक प्ले करके दिखाएंगे आपको। अपने ब्लूटूथ पे जैसे ही पहले ऑन किया था तो हमारा ब्लूटूथ कनेक्ट हो चुका है, तो हम इस पे अब गाना प्ले करके दिखाएंगे आपको। गाना चल रहा है और बास देखिए हमारा। तो हमारा पिछला ढक्कन लगाया नहीं है, इसलिए आवाज थोड़ी फटी फटी आ रही है। देखिए हमारे बास की प्रॉब्लम अब क्लियर हो चुकी है। थोड़ा बास धीमे कर देता हूँ मैं। तो पहले हमारी बास से सुर खरखर और FM जैसी आवाज़ निकल रही थी, ये प्रॉब्लम हमारी अब सॉल्व हो चुकी है। तो साउंड काफ़ी अच्छा बढ़िया है 6 इंची ऊपर होम थिएटर का। तो दोस्तों हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अक्सर होम थिएटर में ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेंगी, तो इसमें एक ही आईसी चेंज करना होता है। तो थैंक यू दोस्तों, बाय। with